आपने ये आवाज तो सुन ही ली होगी, लेकिन सवाल ये है कि आखिर पेट गुड़गुड़ाहट क्यों करता है? इसके पीछे का क्या रीजन है? चलिए जानते हैं। जब हम खाना खाते हैं, हमारे पेट में खाना डाइजेस्ट करने के लिए पचकारियां शुरू हो जाती हैं। इस दौरान पेट के अंदर गैस और पचकारिया के एंजाइम्स का मिक्सचर बनता है। जब ये गैस और एंजाइम्स मिलते हैं तो वो आवाज पैदा करते हैं, जिसे हम पेट की गुड़गुड़ू कहते हैं। इस आवाज को बोबरिंगमस भी कहते हैं। यह आवाज हमेशा सुनाई नहीं देती, लेकिन जब हम भूखे होते हैं या खाना खाने के लिए तैयार होते हैं तो यह आवाज ज्यादा होती है।